वेलकम टू दी चैनल। आज हमारे पास आई हुई एक छोटा सा ब्लूटूथ स्पीकर ETMax का, जिसके अंदर नीचे वाली LED ग्लो कर रही है, बट ऊपर जो मेन कार्ड है उसके अंदर सप्लाई नहीं आ रही। चेक करते हैं कोई कार्ड ख़राब है इसका या फिर इसकी सप्लाई की दिक्कत है वहाँ पे। पापा ने खोल लिया। इसके अंदर एक 2030 IC लगा हुआ है, 12012 का ट्रांसफार्म लगा हुआ है, साइड लगा हुआ है। और सब कुछ चेक करने के बाद हमने देखा कि इसके अंदर 78.5 की सप्लाई आउटपुट हो रही है, बट आगे कार्ड में फिर भी नहीं सप्लाई जा रही है। तो सबसे पहले हमने वायरिंग चेक की। वायरिंग चेक करने के बाद सब कुछ ठीक था, पर इसका कार्ड ही ख़राब था, वायरिंग के बोल्ट जा रही थी। तो उसके बाद हमने इसको कनेक्ट किया और हमने इसके अंदर जो पेन ड्राइव लगाई तो इसके अंदर प्रॉपरली वर्क कर रहा था। इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, प्रॉपरली वर्क कर रहा था। Thank you for watching. Keep supporting, keep loving. For new updates, like, share and subscribe.